सो हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज सुबह सुबह उठकर निकल चुके हम लोग काम पे। कटिंग किए थे जहाँ वहाँ बाथरूम में पाइप डालना था, तो दुकान में फाइनली यहाँ पहुँच चुके और यहाँ से सामान लेकर हम लोग साइड में निकल चुके। तो साइड में आने के बाद सीढ़ी हम लोग लेने चल दिए ये दूसरा साइड में। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मौसम है, यहाँ पर हरियाली दिख रहा है पूरा, देख रहे हैं हरियाली है पूरा। ठंडा ठंडा मौसम भी लग रहा था, अच्छा अच्छा हवा आ रहा था। तो फाइनली यहाँ पे पाइप डाल के ये कर दिए हम लोग रेडी, बाथरूम का पॉइंट दे दिए। ये देखिए कुछ इस तरीके से पानी वाला है, ये देखिए यहाँ भी दे दिए, 2 बाथरूम यहाँ कंप्लीट। तो यहाँ पे आ गए हम लोग, यहाँ पे भी करना है। तो हम लोग का लंच का भी टाइम हो रहा था, तो हम लोग फाइनली यहाँ से लंच करने के लिए निकल चुके। तो देख रहे हैं धूप काफ़ी तेज़ हो चुका था, तो फाइनली हम लोग घर पहुँच ही चुके और खाना खा के हम लोग निकल दिए फिर से काम करने। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से है। यहाँ साइड में हम लोग पहुँच चुके और यहाँ पे पाइप डाल के रेडी करना है। तो पाइप डाल के रेडी कर दिए, देखिए कुछ इस तरीके से। ये देखिए पाइप रेडी हो गया, ये देखिए कुछ इस तरीके से है। पाइप डाल के हम लोग रेडी कर दिए। तो अगले व्लॉग में मिलते हैं गाइस। अपने भाई को सब्सक्राइब